Hey, hello, Mr. Bachchan. How are you? There's a new movie coming out, 102 Not Out. Tell us something about it. Hey, I was just talking to Mr. Bachchan. Didn't see you there. Do you fancy talking to him? Oh, come along. You just need a smartphone. All you need to do is just go to My Jio app and you get a page where you can click to call Mr. Amitabh Bachchan. बहुत धन्यवाद। Look at this. जियो लाइव वीडियो कॉल में आपका स्वागत है, जहां आपको मिलता है एक अनोखा मौका अपने मनपसंद फिल्म स्टार से बात करने का, उनसे ढेर सारे सवाल पूछने का। और आज हमारे साथ हैं the one, the only श्री अमिताभ बच्चन जी, who is here to talk about his film 102 Not Out। तो आप क्या करना है? बड़े सिंपली अपने फोन पे जाइए, लैंग्वेज चूज कीजिए, इंग्लिश या हिंदी, और माइक्रोफोन का बटन दबाइए और सवाल पूछिए। अमिताभ बच्चन जी हमारे साथ हैं, so start asking your questions now। Hello, Mr. Bachchan. How are you? देखिए, मैं समझ जाता हूँ, लेकिन इस तरह के प्रश्न या इस तरह के तरीके की बात जो है यहाँ इस मीडियम पे अच्छे नहीं लगेंगे। इस तरह के प्रश्न आप मत कीजिए। Okay. Mr. Bachchan, tell us something about your movie. देखिए, आज हम यहाँ पर हमारी जो फिल्म है 102 Not Out उसके बारे में उत्तर देने आए हैं, जो कि प्रश्नों का, तो उसी सिलसिले में आप अपने सवाल पूछिए। धन्यवाद। तो आप हमारी जो फिल्म है 102 Not Out उसके बारे में सवाल पूछ सकते हैं। Tell us something about the movie, sir. हमारी जो निर्देश 102 Not Out एक ऐसी फिल्म है जहाँ एक बाप है जिसकी भूमिका मैं निभा रहा हूँ। इसकी उम्र है 102 वर्ष। उसका एक बेटा है जिसकी भूमिका ऋषि कपूर निभा रहे हैं, और वो है 75 साल। और बाप का ये इरादा है कि बेटा जो है वो वृद्धाश्रम में चला जाए। ये कहानी और बहुत कुछ भी है, लेकिन जाके फिल्म देखिएगा, पता चलेगा। तो आप हमारी जो फिल्म है 102 Not Out उसके बारे में सवाल पूछ सकते हैं। What is the kind of audience that should be looking for this movie? हमारे जो निर्देशक हैं वो नहीं, इस प्रश्न का उत्तर मैं नहीं दे पाऊंगा। जियो ने मना किया। इससे आपके मूवी को प्रमोशन कैसे मिलेगा? देखिए, मैं समझ जाता हूँ, लेकिन इस तरह के प्रश्न या इस तरह के तरीके की बात जो है यहाँ इस मीडियम पे अच्छे नहीं लगेंगे। इस तरह के प्रश्न आप मत कीजिए। धन्यवाद। अच्छा सर, अब आप अपना उम्र बता दो हमें। देखिए, राजनीति में तो मैं हूँ नहीं, तो इसलिए मुझसे राजनीतिक प्रश्न पूछने में आपको उत्तर मैं दे नहीं पाऊँगा। लेकिन फिल्म के सिलसिले में जो भी हो, आप उसके प्रश्नों से पूछिए, मैं उत्तर दूँगा। Thank you so much, Amit ji, for coming on Jio Live video call. I'm sure all the people out there got the answers they were seeking. I hope so. Yes, I'm sure. But if they haven't got, you can always call me back again. Yeah. So this was our experience with Mr. Bachchan. I hope you can find this, and let me tell you, this is an AI-based platform which is made for brand engagement by Reliance Jio, and we might see more of these features coming from the brand. So stay tuned to businesstoday.in for more videos like this. Thank you.